इस वक्त की बड़ी खबर है बदायूं से, जो आगामी त्योहारों को लेकर बलबा ड्रिल दंगा नियंत्रण पर पुलिस ने किया अभ्यास। एसएसपी डॉक्टर ब्रजेश कुमार सिंह के निर्देशन में जिले के पुलिस अधिकारियों की मौजूदगी में हुआ बलबा परेड का अभ्यास। बलबा परेड अभ्यास में पुलिस ने किया दंगाइयों का रोल बता रही कि बलबा और दंगा होने की स्थिति में भीड़ को कैसे नियंत्रित किया जाए, इसे लेकर किया गया अभ्यास। अभिसूचना इकाई, सिविल पुलिस, घुड़सवार पुलिस, अग्निशमन पुलिस, लाठी पार्टी, फायरिंग पार्टी, पार्टी विजय पार्टी को अपने अपने कार्य तय कर दिए गए दिशा निर्देश। बदायूं के पुलिस लाइन में आयोजित हुआ बलबा ड्रिल और दंगा नियंत्रण का अभ्यास।